الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. हमारी गुफ्तगू इस आयत के ज़ेल में चल रही थी कि सूरह बकरा की आयत नंबर 62 और तकरीबन मतलब ख़त्म हो गया था, लेकिन इसका एक शान नुज़ूल जो बयान किया गया है तफासीर में उसको बयान कर देते हैं ताकि बात बिल्कुल वाज़े हो जाए। आयत क्या थी? आयत थी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वसाबीन। तवज्जो करें इसका तर्जुमा, वो लोग जो ईमान लेकर आए, वो लोग जो यहूदी और वो लोग जो नसारा और वो जो साबीन, ये चार लोग। मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिला सालिहन, जो ईमान लेकर आए इनमें से अल्लाह पर और आखिरत के ऊपर अमल सालिह को अंजाम दिया, फलहुम अजरहुम इंद रब्बिहिम, तो इनके लिए उनका अजर उनके रब के पास महफूज है, उनके लिए उनका अजर है, सवाब है। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तो जो गुज़िश्ता गुफ्तगू में बयान हुआ इस आयत की तशरीह में कि ये यहूदी और ईसाई और साबईन और जो ज़बान से ईमान लाने वाले थे, अगर ये ईमान लेकर आ जाएं तो इनका अजर व सवाब है। तो दर हकीकत वो ईसाई के लिए अजर व सवाब नहीं है, बल्कि वो ईसाई, वो यहूदी, वो साबईन की जो ईमान लेकर आए। लिहाजा यहाँ पर एक शान नुज़ूल इसका बयान किया जाता है। हज़रत सलमान फ़ारसी, हज़रत सलमान फ़ारसी का एक की दास्तान बयान की जाती है जो इसका शान नुज़ूल है। खूब तवज्जो करें कि हज़रत सलमान फ़ारसी ज़ाहिरन ज़रतुश्त मजूसी मज़हब से उनका ताल्लुक था। हज़रत सलमान फ़ारसी उस ज़माने का जो हाकिम था, उसके बेटे के साथ सलमान फ़ारसी की दोस्ती थी और बड़ी मोहकम और मज़बूत दोस्ती थी। एक मरतबा दोनों मजूसी मज़हब ज़ाहिरन मजूसी मज़हब है ये, अहले जंदीशापुर, ये ज़ाहिरन मजूसी मज़हब कहलाता है। तो एक मरतबा हाकिम का बेटा और सलमान ने फ़ारसी रिजवानुल्लाह ताला अलैह एक मरतबा शिकार से सहरा में गए तो एक राहिब जो ईसाई होता है, ईसाइयों का जो राहिब होता है, उस पे नज़र पड़ी। देखा तो वो किसी किताब को पढ़ने में मसरूफ़ था, तो इन दोनों ने, इन्हें सलमान और इस हाकिम के बेटे ने, उस राहिब से इस किताब के बारे में कुछ सवाल किए। उसने जवाब दिए और कहा कि ये किताब खुदा की तरफ से नाजिल करदा किताब है और इस किताब में ये बयान किया गया है कि खुदा के
احکامات کی اطاعت کی جائے اور خدا نے جن چیزوں سے روکا ہے اس سے رکے انسان، لوگوں کا مال غصب نہ کرے، لوگوں کی ناموس کی پر ہاتھ نہ ڈالیں، کہ یہ کتاب انجیل سے وہ پڑھ رہا تھا۔ تو اس راہب کی گفتگو سلمان اور اس حاکم کے دل پہ اثر انداز ہوئی، اور مزید تحقیق کے بعد وہ اس راہب کے گرویدہ ہو گئے۔ اور اس میں یہ بھی بیان کیا گیا تھا کہ یہ جو بھیڑ بکریوں کو جو ذبح کرتے ہیں یہ لوگ، یہ حرام ہیں، اس کو کھانا جائز نہیں ہے۔ خوب، سلمان اور حاکم کا جو بیٹا تھا، کچھ دن گزرے تو ایک مرتبہ جو حاکم تھا، خود حاکم تھا، روز عید کا دن تھا، اس نے اپنے گھر میں مہمانوں کو دعوت دی اور شہر کے مالدار لوگوں کو اس نے اپنی دعوت پہ بلایا۔ اپنے بیٹے کو بھی کہا کہ تم آؤ، اس کے بیٹے نے قبول نہیں کیا اور کہا کہ جو وہ اس میں گوشت حرام، گوشت یہ جو گوشت ہے یہ حرام ہے۔ تو پوچھا کہ تم کو یہ کس نے کہا؟ تو حاکم کے بیٹے نے کہا کہ ہمیں راہب نے یہ بتایا ہے۔ خلاصہ کہ راہب کو حاکم کے پاس احضار کیا گیا، بلایا گیا، اس نے اس کو کہا کہ تم یہاں سرزمین سے باہر چلے جاؤ، میں تم کو قتل نہیں کرتا ہوں۔ سلمان اور اس کے دوست نے، سلمان فارسی اور اس کے دوست نے اس راہب سے ملاقات کی اور موصل جو عراق کا ایک شہر ہے، اس کا عبادت خانہ، وہاں پر جو وہ ملاقات کے لیے جمع ہوئے اور خلاصہ یہ کہ اس کا دوست آنے میں تاخیر کی، سلمان اکیلا ہی نکل گیا۔ اور جب اس راہب کے عبادت خانے پہ پہنچے جناب سلمان فارسی، تو بہت زیادہ عبادت میں مصروف ہوئے حضرت سلمان فارسی۔ تو اس راہب نے کہا کہ تم اتنی کثرت سے عبادت نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ تم بیمار ہو جاؤ۔ تو سلمان نے اس راہب سے سوال کیا کہ کیا زیادہ عبادت کرنا افضل ہے یا کم عبادت کرنا افضل ہے؟ تو اس عالم نے کہا کہ البتہ کہ جو وہ زیادہ عبادت کرنا افضل ہے۔ کچھ مدت کے بعد جو ہے وہ عالم جو راہب تھا عیسائی کا، اس نے بیت المقدس کا ارادہ کیا اور اپنے ساتھ سلمان فارسی کو بھی لے کر چلے۔ وہاں پر جب سلمان فارسی پہنچے تو دیکھا کہ عیسائی علماء وہاں پر درس دے رہے ہیں اور وہاں پر حضرت سلمان فارسی کسب علم کے لیے، علم حاصل کرنے کے لیے ان کے درس میں جاتا تھا۔ ایک دن سلمان فارسی بڑے غمگین تھے۔ سوال پوچھا کہ آخر تم کیوں غمگین ہو؟ تو کہا کہ جو گزشتہ لوگ تھے وہ انبیاء کی خدمت میں پہنچتے تھے، میں کسی نبی کی زیارت نہیں کر پاتا ہوں، میں یعنی جو گزشتہ مومنین تھے وہ انبیاء کو در کرنے والے تھے۔ تو اس عبادت خانے کا جو عالم تھا، اس نے سلمان فارسی کو بشارت دی کہ اسی زمانے میں سرزمین عرب میں ایک نبی ظہور کریں گے جو تمام انبیاء سے افضل ہوں گے۔ اور اس وقت اس عالم نے کہا کہ میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں، میرا نہیں خیال کہ میں اس کے زمانے کو در کر سکوں، تم جوان ہو، تم اس کے زمانے کو در کر سکتے ہو۔ اور سلمان فارسی کو آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ کی تین نشانیاں بتائی۔ پہلی نشانی وہ یہ کہ اس نبی کے شانے پر مہر نبوت لگی ہوگی، یہ پہلی نشانی۔ دوسری نشانی
وہ یہ کہ وہ صدقہ قبول نہیں کرتا ہے، وہ نبی، آخری نبی. اور تیسری نشانی یہ کہ وہ ہدیہ اور گفٹ اور تحفے کو قبول کرتا ہے. بس سلمان کو یہ بات دل پہ لگی اور ایک مرتبہ اس عالم کے ساتھ سلمان چلنا شروع ہوئے. تو راستے میں وہ عالم گم ہو گیا سلمان سے، اب سلمان اکیلے رہ گئے. تو دیکھا کہ بنی کلب زارن مدینے کا کوئی قبیلہ تھا، اس کے دو لوگوں سے سلمان کی ملاقات ہوئی اور ان لوگوں نے سلمان کو اسیر بنا دیا، اپنا غلام بنا لیا. خلاصہ یہ کہ سلمان اور اپنے اونٹ پر سوار کیا اور سلمان کو مدینہ لے گیا وہ شخص غلام بنا کر. اور ایک عورت جس کا جو بنی قبیلہ جہینہ سے جس کا تعلق تھا، سلمان کو اس کو بیچ دیا. اب سلمان اور اس عورت کا ایک اور غلام، وہ اس کے جانوروں کو چراتے تھے. سلمان جو ہے وہ اس مدت میں کچھ پیسے اسے جمع کیے اور انتظار کر رہے تھے جناب سلمان کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ مبعوث ہوں. ایک روز سلمان جب ان کا دوست گلہ بھیڑ بکریاں چلانے میں مصروف تھا، تو سلمان نے یہ کہا کہ سلمان نے اس اپنے ساتھی سے یہ کہا کہ تم میرا انتظار کرو، میں آتا ہوں واپس پلٹ کر ایک کام کر کے. اور چونکہ سلمان کو پتہ چل گیا تھا کہ مدینے میں کوئی شخص آیا ہے اور اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تو سلمان شہر مدینہ میں داخل ہوئے. ایک روز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ اپنے اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو سلمان حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ کا طواف کرنے لگے اور انتظار کر رہے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ کے کاندھے سے ان کا لباس ہٹے اور وہ اس علامت کو جو نبوت، جو مہر نبوت تھی، اس کی زیارت کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ سمجھ گئے، ایک مرتبہ اپنے لباس کو ہٹایا اور سلمان نے اس نشانی کو، پہلی نشانی کو دیکھ لیا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ کے کندھے پر، شانے پر مہر نبوت لگی ہے. سلمان نے یہ نشانی دیکھنے کے بعد ایک مرتبہ بازار گئے، وہاں سے کچھ بھیڑ بکریاں خریدی، کچھ روٹیاں لی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ کی خدمت میں آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ کی خدمت میں پیش کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے سوال پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ سلمان نے کہا کہ یہ صدقہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے کہا کہ میں اس کا محتاج نہیں ہوں، اس کو فقیروں میں تقسیم کر دو. پھر سلمان دوبارہ بازار گئے اور کچھ گوشت وغیرہ، روٹی وغیرہ لے کر آئے اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ کی خدمت میں آئے. تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے سوال پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ تو سلمان نے کہا کہ یہ تحفہ ہے، ہدیہ ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے اپنے تمام اصحاب کو بلایا اور ان کے ساتھ جو وہ اس کھانے کو میل فرمایا، کھانا کھایا. تو اب سلمان کے لیے تینوں نشانیاں جو کہ وہ پوری ہو گئی کہ یہی نبی حق ہے، یہی نبی صحیح ہے. لہذا جو وہ سلمان جو ہے وہ ان کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے. اور مسلمانوں کو سلمان اپنی جو کہ وہ اس راہب کے، اس عبادت خانے کے، نماز روزہ اور ایمان کے بارے میں خبریں دے رہے تھے. تو ایک مرتبہ کسی شخص نے سلمان کو کہا کہ تم اہل دوزخ میں سے ہو، کیونکہ تمہارا مذہب تو مثلا زرتشت تھا، پھر تم عیسائی ہو، تم تو اہل دوزخ میں سے ہو. تو اور یہ بات جو سلمان کو بہت ہی گرا گزری کہ میں اگر نبی کو پا لیتا تو میں پہلے دن سے نبی کے اطاعت گزاروں میں سے تھا. تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، توجہ فرمایا آپ نے، کہ ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر، جو ان گروہ میں سے ایمان لے کر آئے گا، فلہم عند ربہم
اجرهم عند ربهم. تو یہ آیت در حقیقت جو ہے وہ آیت نمبر 62 یہ آیت سلمان فارسی کی شان میں نازل ہوئی کہ اس بیان کے مطابق کہ حضرت سلمان جو زرتشت تھے بعد میں عیسائی ہوئے اور بعد میں جب ان کو مسلمانوں نے طعنہ دیا تو اس وقت جو ہے وہ سلمان جب لوگوں نے طعنہ دیا کہ تم تو اہل دوزخ میں سے ہو تو قرآن نے آ کر کہا کہ جو بھی ایمان لے کر آ جائے گا باطل مذہب کے بعد وہ لہم اجرہم عند ربہم ہے وہ لوگ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون کیا انہیں کسی قسم کا کوئی خوف اور ڈر نہیں ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 63 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمْ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اب یہ آیت ایک اور نافرمانی بنی اسرائیل کی طرف اشارہ کر رہی ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا جب ہم نے اخذ کرنا یعنی لینا نا یعنی ہم اخذ الف خیزال اخذ یعنی لینا نا یعنی جب ہم نے لیا. یاد کرو اے بنی اسرائیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں والے بنی اسرائیل یاد کرو اس وقت کہ جب ہم نے تم لیا میثاقکم تم سے میثاق کو لیا. میثاق کسے کہتے ہیں توجہ کریں. میثاق کا معنی ہے ویسے تو توجہ کریں ایک لفظ ہے ثقہ. اصل اس کے روٹ ورڈز ہیں واو سے قاف و ثقہ. ہم عربی میں قابل بھروسہ انسان کو کہتے ہیں ثقہ یعنی جس کے قول پر اطمینان آ جائے وثوق آ جائے وثوق یعنی اطمینان آ جائے. میثاق یہ عہد کو کہتے ہیں وعدے کو کہتے ہیں عہد اور پیمان کو کہتے ہیں کہ یاد کرو بنی اسرائیل سے مخاطب ہو کر کہا یاد کرو اس وقت کو کہ جب ہم نے تم لوگوں سے عہد اور پیمان لیا. اب توجہ کریں میں نے گروپ میں تقریباً کچھ آیات شیئر کی ہیں اس آیت کو مارک کر کے تین آیتیں شیئر کی ہیں. ایک سورہ بقرہ کی آیت نمبر 83 اور 84. اس آیت میں جس کو ہم پڑھ رہے ہیں آیت نمبر 63 اس میں میثاق نہیں بیان کیا وہ کون سا وعدہ تھا وہ کون سا عہد تھا کہ جو بنی اسرائیل سے لیا گیا تھا اس آیت میں اس کو بیان نہیں کیا ہے لیکن قرآن میں متعدد مقامات پر اس عہد کو بیان کیا ہے. ایک ہے آیت نمبر 83 اور 84 سورہ بقرہ کی. دیکھیں اگر آپ کے پاس وہ آیت آپ کے فون میں ہوگی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ کیا ہے وہ ہم نے جب بنی اسرائیل سے عہد کو لیا پہلا میثاق کیا ہے لا تعبدوا الا اللہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. کئی مقامات پر توجہ کریں کئی مقامات پر قرآن میں وَوَصَيْنَا ہم نے وصیت کی. کئی مقامات پر قرآن جہاں پر شرک کو منع کرتا ہے اس کے بعد جو دوسری چیز کا حکم دے رہا ہے قرآن وہ والدین کے ساتھ احسان کو کا حکم دے رہا ہے. تو یہ والدین کے ساتھ احسان یہ وہ امر ہے کہ جو قوم بنی اسرائیل کو بھی تھا اور ہمیں بھی قرآن نے جو ہے وہ کئی مقامات پر یہ وصیت کی ہے کہ پہلی وصیت یہ کہ شیطان اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو اور دوسرا اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو. انشاءاللہ یہ اپنے موقع پر انشاءاللہ گفتگو کریں گے کہ کیا مطلب ہے احسان سے انشاءاللہ اس کو بعد میں ڈسکس کریں گے. وذی القربیٰ اور ہم نے عہد و پیمان لیا ذی القربیٰ سے یعنی اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کا.
वल यतामा यतीमों के साथ नेक सुलूक का, वल मसाकीन गरीबों के साथ नेक सुलूक का, वकूलु लिन्नास हुस्ना और लोगों के साथ अच्छे तरीके से पेश आओ गुफ्तगू करो, वाकीमुस्सलाह। बनी इसराइल में भी इस आयत से पता चलता है कि बनी इसराइल में भी नमाज थी, तवज्जो फरमाए आपने। अब अभी फिलहाल तो जाहिर है हमारा मौजू इंशाल्लाह जब हम आयत नंबर 83 पे पहुंचेंगे तो उस वक्त इंशाल्लाह इस पे मज़ीद इंशाल्लाह अगर जो गुंजाइश होगी वो डिस्कस करेंगे। तो ज़कात और नमाज का हुक्म उम्मत साबिका पर भी थी, अब आयत तमाम की तमाम उम्मत साबिका में थी। अब ये कहना बहुत दुश्वार काम है जब तक हमारे पास कुरान की सरी कोई आयत या मोतबर रिवायत ना हो, लेकिन बहरहाल इस आयत से पता चलता है कि उम्मत साबिका में भी नमाज और ज़कात का हुक्म था। सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम व अंतुम मुअरिज़ून, अब ये एक आयत हो गई। इसका तर्जुमा जो वो भी यहीं पर इसी आयत में, इसी से मिलती जुलती आयत जो हम गुफ्तगू करें उसमें भी बयान करेंगे। ये हो गई आयत नंबर 83 में अहद व पैमान जो बनी इसराइल से लिया, या एक और इसी 84 वाली आयत में मजीद जो बयान कर रही है आयत, व इज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फिकु दिमाअकुम, एक दूसरे का खून मत बहाओ और एक दूसरे को अपने वतन से बाहर मत निकालो, है ना, ये 84। और उसके बाद जो आयत है वो सूरह माईदा की आयत नंबर 12, वहाँ पर भी बनी इसराइल का जो अहद व पैमान। देखें देखें ये तीन आयतें आपकी खिदमत में बयान की हैं जिसमें, क्योंकि सूरह बकरा की आयत नंबर 63 जो हमारी गुफ्तगू चल रही है इसमें जो है वो उस अहद व पैमान को बयान नहीं किया है। वो कौन सा अहद व पैमान था, क्योंकि यहाँ पर क्या बयान किया है आयत ने, फकत इतना बयान किया कि याद करो उस वक्त को कि जब हमने तुम से यानी तुम बनी इसराइल से अहद व पैमान को लिया, तवज्जो फरमाया आपने। खूब अम्मा वो कोई क्या अहद व पैमान था, आयत नंबर सूरह बकरा आयत नंबर 83 में बयान किया, 84 में बयान किया और सूरह माईदा की आयत नंबर 12 में बयान कर रहा है कुरान। वलकद अखज़नल्लाहु मीसाक़ बनी इसराइल व बअसना मिनहुम इस्ना अशर नक़ीबा قال الله اني معكم لئن کہ خدا تعالی نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں کب، اگر تم اقمتم الصلاۃ، اس میں بھی نماز کا ذکر کیا ہے، واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسولی، اور میرے رسول کے اوپر ایمان لے کر آؤ گے، اور ان کی مدد کرو گے، اور خدا کی راہ میں قرض حسنہ دیا تو हम यकीनन तुम्हारी बुराइयों से दरगुजर करेंगे। सही ना, क्योंकि कौम बनी इसराइल को मालूम है कि जो वो नाफरमान कौम थी, अगर तुमने इस मीसाक और इस अहद पर अमल किया तो जो वो कुरान ये कह रहा है कि हम जो को तुम्हारी गुज़िश्ता गलतियों को माफ़ कर देंगे। खूब ये तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया तीन आयतें जहाँ पर ये आयत जो आयत नंबर 63 सूरह बकरा की है इसमें मीसाक को बयान नहीं किया था, वो क्या अहद व पैमान लिया था खुदावंद मुताल ने बनी इसराइल से, वो इन तीन आयतों में सूरह बकरा की आयत नंबर 83, 84 और सूरह माईदा की आयत नंबर 12 में इसको बयान कर रहा है खुदावंद मुताल। अब मजीद आयत देखें, अब यह आयत काबिले तवज्जो है, व रफाना और हमने रफा कहते हैं किसी चीज को उठाने को, रफा कहते हैं किसी चीज को उठाने को, व रफाना और हमने उठाया फौकुम, फौक यानी ऊपर, फौक का ऑपोजिट है, फौक का ऑपोजिट है तहत, तहत नीचे को कहते हैं, जमीन आपके तहत में है और छत आपके फौक में है, सही ना। तो रफा ना फौकुम, हमने तुम्हारे ऊपर उठाया, किस चीज को उठाया, अतूरा तूर को, हो तूर को उठाया, तूर क्या है, अच्छा तूर जो है वो बाज आयत में तूर सैना है के रिवायतों में उसको बयान किया कि इंशाल्लाह जब तूर सैना की गुफ्तगू करेंगे तो वहाँ इंशाल्लाह बयान करेंगे कि खाली तूर और तूर सैना के दरमियान क्या फ़र्क है।
तो हमने तुम्हारे सरों पर, हमने तुम्हारे ऊपर उठाया, किसको उठाया? तूर, तूर पहाड़ को कहते हैं, वो कोहे तूर, वो जबल तूर के जो जिस पर हजरत मूसा अपने खुदा से मुनाजात के लिए जाया करते थे, उसको कोहे तूर कहते हैं, जबल तूर कहते हैं, उसको जबल तूर कहते हैं। तो वरफाना, हमने उठाया, फौकाकुम, तुम्हारे ऊपर किसको उठाया? तूर को, यानी जबल तूर को, कोहे तूर को, यानी ये तूर एक पर्टिकुलर खास पहाड़ का नाम है जिस पर हजरत मूसा जाया करते थे। अगरचे बाज़ लोगों ने एहतमाल दिया है कि हर पहाड़ को तूर कहते हैं, लेकिन बज़ाहिर ऐसा नहीं है, बल्कि ख़ास पहाड़ का नाम था, क्योंकि बहुत सारे ऐसे तारीख में पहाड़े जिनके अपने, जैसे जबल अबू कुबैस, जबल अहद, तो इस तरह पहाड़ों के भी अपने अपने नाम हैं, बाज़ जो तारीख में इस तरीके से पहाड़ों के नाम हैं। क्या किया खुदावंद मुताल ने? खुदावंद मुताल ने दो चीज़ें कही, अखज़ ना मीसाक़कुम, हमने तुमसे अहद पैमान लिया, व रफ़ाना फ़ौक़कुम अतूरा, हमने तुम्हारे ऊपर जबल तूर को तुम्हारे ऊपर करार दिया, रखा है, बुलंद किया है। खूब, इस जेल में, पहले इस जेल में जो हमारे पास तफसीर में जो मिलता है रिवायतों में, वो ये है कि जब हजरत मूसा कोहे तूर से आए तो अपने साथ जो वो तख्ती को लेकर आए थे, जिस तख्ती पर तौरेत थी, और बनी इसराइल से ये कहा कि ये तुम्हारे लिए मैं लेकर आया हूँ, इसमें हलाल और हराम, इस पर अमल करो। तो उन्होंने कहा कि कौन है जो इस पर अमल करेगा, मसखरा किया, मजाक उड़ाया, कौन है जो इस पर अमल करेगा? तो खुदावंद मुताल ने फरिश्तों को भेजा और कोहे तूर को अपनी जगह से उठाया, यानी पहाड़ जमीन से उठाया और इनके सरों पर करार दिया, इनके सरों पर करार दिया। और हजरत मूसा ने उनसे ये कहा कि अगर तुम लोगों ने कबूल नहीं किया और तौरात पर अमल नहीं किया तो ये पहाड़ तुम्हारे सरों पर गिरा दिया जाएगा। तो अब रिवायत का जुमला है जो तफसीर में बयान होता है वो ये कि उन लोगों ने सजदा किया। खूब यहाँ पर तवज्जो कीजिएगा, जो रिवायत भी हमारे पास मिलती है कि यहूदी, अब देखिएगा गूगल पे आया ये चीज़ मिलती है या नहीं मिलती है, कि वो लोग देखें, एक सजदा करने का तरीक़ेकार क्या है कि पेशानी को ज़मीन पर रखना, ये एक सजदा है, ये सजदा है। अच्छा, हमारी रिवायतों में भी है, वो शख्स जो पेशानी सजदा, पेशानी को सजदे में ना रख सके, तो बाज़ मुश्तहिदीन के फतावा है, इसकी तफसील है कि रुखसार को ज़मीन पर रखो, रुखसार को ज़मीन पर रखो, या सजदे शुक्र में भी रुखसार को ज़मीन पर रखा गया, ये भी सजदा है, ये भी सजदा है। तो अब यहाँ पर जब उनके सरों पर कोहे तूर को करार दिया गया, पहाड़ को करार दिया, तो अब वो लोग रुखसार के बल इस तरह सजदे पे चले गए कि एक तरफ निगाहें आसमान की तरफ थी कि वो पहाड़ हमारे सरों पर ना गिर जाए, और एक तरफ ज़मीन पे उन्होंने एक रुखसार रखा हुआ था, यानी गोया रुखसार ज़मीन पे रखा हुआ और निगाह आसमानों के ऊपर है कि कहीं ये पहाड़ हमारे सर पर ना गिर जाए। लेकिन रिवायत बयान करती है कि ये एक गुरु ने इस तरीके से सजदा किया, लेकिन एक गुरु ने कुर्बतन लिल्लाह, इताअतन, खुदा की बारगाह में इताअत करते हुए जो है वो सजदा किया। तवज्जो करें, यहाँ पर एक सवाल और एक जवाब, एक सवाल और जवाब। सवाल क्या पैदा होता है? खूब सवाल ये पैदा होता है, खूब ये तो ज़बरदस्ती वाली इबादत है, इकराह वाली इबादत है, गन पॉइंट पर इबादत है, गन पॉइंट पर इबादत है, तो ये कौन सी इबादत हुई? तो एक जवाब ये हो सकता है कि खूब क्या हरज है, खुदावंद मुताल किसी तरीके से इसका जवाब दूं मैं आपकी खिदमत में, हम जन्नत की लालच में, जहन्नुम के खौफ में इबादत करते हैं, तो खूब ये भी एक तरीके से गन पॉइंट वाली है इबादत,
सही ना। तो इश्काल नहीं है, कोई एतराज़ नहीं है, कोई हरज नहीं है। खुदा मुताल इस तरीके से अपना मुती करार दे रहा है, हर शख्स तो अहले बैत अमीरुल मोमिनीन और आइमाए अथारुल इस्लाम और औलियाउल्लाह की तरह तो नहीं है, अम्बिया की तरह तो नहीं है कि उसको लायक इबादत समझते हुए इबादत करें। लिहाजा ये एक सवाल का ये एक जवाब। दूसरा जवाब क्या हो सकता है? दूसरा जवाब हो सकता है कि ये रिवायत हमारी मदद करती है कि खूब इमाम खुदावंद मुताल ने डराया, अब एक गुरु इस तरीके से इबादत कर रहा है कि अपने एक रुखसार को रखे हुए हैं और एक रुखसार को आसमान की तरफ निगाहें रखे हुए हैं कि जो वो पहाड़ हम पर ना गिर जाए। लेकिन एक गुरु तो है, जब खुदावंद मुताल का हुक्म आया तो पूरे वजूद के साथ जो कोई इताअत के साथ जो खुदावंद मुताल की इबादत कर रहा है। लिहाजा काफ़ी है इतना खुदा की इबादत के लिए कि एक गुरु भी अगर इस खौफ और डर से खुदा की इबादत दिल और जान से करे तो ये इश्काल जो वो बरतरफ हो जाता है, ये एतराज बरतरफ हो जाता है। अला ये हाल खुब क्या कहा, व इज अखजना मीसा ककुम व रफाना फौ ककुम अतूरा। क्या कहा खुदा ने, खुजू मा आतैना कुम बे कुवतिन। खुजू का मतलब क्या होता है, ये अखजा आया ना, अखजा उसी का रूट वर्ड्स है के साथ खुजू एक ही फैमिली के मेंबर है, खुजू और अखजा। हमने जब तुमसे अहद व पैमान लिया, खुजू ऑर्डर है, फेल अम्र है, पकड़ो लो किस चीज़ को, लो माँ उस चीज़ को कि आतैना। आतैना मुख्तलिफ माना के लिए आता है, कभी अंजाम देने के लिए मान इतियान के मानों में आता है, कभी एता के मानों में आता है, अता के मानों में आता है। आतई अतया ये मुख्तलिफ माना के लिए आता है, तो ये पता चलेगा जो जुमले हैं उससे एक अंदाज़ा लगाया जाएगा कि ये किस मानों में है। कभी अंजाम देने के मानों में आता है, कभी अता के मानों में आता है। खूब सवाल सोचे आप लोग, यहाँ पर अता के मानों में या अंजाम देने के मानों में, लो किस चीज़ को, लो उस चीज़ को कि जो माँ आते ही नाकुम। खूब यहाँ पर मालूम है, यहाँ पर अता के मानों में है, यानी जो हमने तुमको अता किया है। क्या अता किया है, यानी उस किताब तौरात को, बेकुवतिन बेकुवतिन यानि मजबूती से ले लो। अब क्या मतलब है, छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से भी रिवायत किया गया कि कि ये कुव्वत से मुराद क्या मुराद है, कुव्वत से कुव्वत बदनी है या कुव्वत रूही है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस रिवायत के मुताबिक कि दोनों हैं, यानी तुम अपने हाथों से लो इसको, इस पर पूरी जान और रूह जान के साथ जो इसको कबूल करो और इस पर अमल करो। तवज्जो फरमाए, खुजू मा आतैना कुंभ कुव्वतिन, बस जो हमने तुमको अता किया है, बस जो हमने तुमको अता किया यानी किताब तौरे जिसमें हलाल और हराम और दीन बयान किया गया है, ये मीसाक और ये अहद बयान किया गया जिसकी तीन आयतें आपकी खिदमत में बयान किया, इसको जो दिलो जान से कबूल करो। सही ना, दिलो जान से इसको कबूल करो, आमन्ना व सल्लमना हो जाओ। सही ना, पूरे वजूद के साथ इसको कबूल करो और क्या करो, वज़कुरु माफी है, और इसको जकरा किसे कहते हैं, तज़क्कुर किसे कहते हैं, जिक्र को जिक्र क्यों कहते हैं, जिक्र अल्लाह अकबर सुबहान अल्लाह को, जब आपने एक तस्बीह पढ़ी अल्लाह अकबर सुबहान अल्लाह की तो ये जिक्र किया आपने, ये आपने जिक्र किया, ये आपने जिक्र किया। लेकिन जिक्र के लफ्जी माना क्या है, याद रखना, जिक्र के लफ्जी माना है याद रखना। लेकिन मजाजन जो है वो जो हम अल्लाह सुबहान अल्लाह और तस्बीह पढ़ते हैं अल्लाह अकबर की अल्हम्दुलिल्लाह की सुबहान अल्लाह की, तो दर हकीकत ये टेक्निकली उस वक्त जिक्र बनेगा जब हम अल्लाह अकबर पढ़ते हुए अल्लाह इसके अल्लाह अकबर के माना की तरफ मुतवज्जे हों। अगर खाली जबान से हम इस जिक्र को पढ़ेंगे तो इसको जिक्र मजाजन कहा जाएगा,
हकीकतन जिक्र किसको कहते हैं? उसको कहते हैं कि जहां पर जिक्र का माना होता है क्या, याद रखना किसी चीज को, किसी चीज को जहन में रखना, उसको जिक्र कहते हैं। खूब हरज नहीं है, अगरचे हरज है लेकिन हरज नहीं है। अगर हमने तस्बीह पढ़ ली बगैर जिक्र के भी, बगैर तवज्जो के भी, खूब जिक्र हो जाएगा, इंशाल्लाह सवाब मिल जाएगा। लेकिन हकीकी जिक्र क्या है कि जहां पर हम जिक्र करें और खुदा का तसव्वुर हमारे जहन में, अल्लाह अकबर का तसव्वुर हमारे जहन में हो, अल्हम्दुलिल्लाह का तसव्वुर हमारे जहन में हो, सुबहानअल्लाह का तसव्वुर हमारे जहन में हो। बस यहाँ पर जिक्र किस मानों में है? यहाँ पर जिक्र उस हकीकी मानों में है। वज़कुरु माफी है, वज़कुरु माफी है, और याद करो, याद रखो इन तमाम चीज़ों को जो इस किताब माँ, उन तमाम चीज़ों को, फी है यानी, फी है यानी इसमें है, जो किसमें, जो इसमें, इस तौरेत में है, ये फी है। खब आप लोग को मालूम है कि फी है में फी हरफ जर है और ही की ज़मीर है, जो किसकी तरफ जा रही है, माँ आते नाकुम की तरफ जा रही है, जो हमने तुमको तौरेत अता की है। पर इसको याद करो, जो इसमें है चीज़ों को याद करो। खूब, अब यहाँ पर लअल्लकुम तत्तकून, यहाँ पर इसके दो माना किए जा सकते हैं। वैसे इसका माना क्या है? लअल्ला आम तौर पर यह इस्तेमाल किया जाता है शायद के मानों में, लअल्ला शायद के मानों में इस्तेमाल किया जाता है। कुम यानि तुम लोग, तत्तकून यानि मुत्तकी, तत्तकून के रूट वर्ड्स क्या हैं? अगर हम तत्तकून, खूब इंग्लिश की तरह इसके रूट वर्ड्स नहीं निकाले जाते हैं या दूसरी जबानों की तरह, इसके रूट वर्ड्स है वकया, वाव काफ ये, जो हमें कहीं नजर नहीं आ रहा है तत्तकून में, क्योंकि वाव और नून तो जमा के लिए इस्तेमाल होता है, प्लोरल के लिए इस्तेमाल होता है, सही ना? तो इसके रूट वर्ड्स है वकया, वकया का मतलब होता है, वैसे लफ्जी माना होता है बचना, लेकिन जब कुरान में और दीनी इबारतों में तत्तकून के माना आए, मुत्तकी के माना आए, तो मुत्तकी का माना क्या है? यानि मुत्तकी व परहेजगार, लअल्लकुम तत्तकून यानी शायद तुम मुत्तकी बन जाओगे। तो वज़कुरु लअल्लकुम तत्तकून के उम्मीद है कि तुम खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन, जब तुमने इसको ले लिया दिलो जान के साथ और जो इसमें है उसको याद रखा, तो उम्मीद है कि तुम मुत्तकी बन जाओगे। और तवज्जो करें, अब यहाँ पर दो माना इसके किए जा सकते हैं, दो माना मुफस्सिरीन ने आमतौर पर यहाँ पे बयान किया है। एक तो यह है कि खुद ये तुमने किया, खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़कुरु माफी है, तो ये जो वो तुम्हें, तुमने ये किया तो इंशाल्लाह मुत्तकी बन जाओगे। दूसरा माना क्या है? दूसरा माना यूं है कि वज़कुरु, जब तुम याद रखोगे, याद रखोगे, याद रखोगे, याद रखोगे, आहिस्ता आहिस्ता जब याद रखोगे, इस पर अमल करोगे, अमल करोगे, अमल करोगे, तो इसके नतीजे में तुम मुत्तकी बन जाओगे, परहेजगार बन जाओगे। तकवा का आसान अल्फाज में तकवे की डेफिनेशन क्या है? बहुत सिंपल है, तकवा यानि वही अहकामात इलाही को अंजाम देना, जिसको खुदा ने मुताल ने हुक्म दिया उसको अंजाम देना, और जिन चीज़ों से रुका है इंसान उसे रुके, इसको तकवा कहते हैं, सही ना? और कुछ नहीं तकवा। और यहाँ पर भी कुरान कौम बनी इसराइल से यही बयान कर रहा है। ये हो गई आयत नंबर 63। आयत नंबर 64 में फिर जो है वो एक नाफरमानी, फिर आप देखिए कदम कदम पर, कदम कदम पर जो कौम बनी इसराइल ने कितनी यानी तसलसल के साथ तवज्जो करें। यहाँ पर हमने कहा था कि बनी इसराइल की नेमतें, मैंने आयत नंबर 61 में कहा था, सॉरी 62 में कहा था कि यहाँ पर ये सिलसिला खत्म हो गया, नहीं खत्म नहीं हुआ, वो सिर्फ एक बीच में गैप आ गया। तवज्जो किया आपने, वो आयत जो थी आयत नंबर, अगर आप उस आयत नंबर 62 को मुलाहिजा करें तो उसका बज़ाहिर कोई यहाँ पे रब्त नहीं मिल रहा है उस आयत का, लेकिन आयत नंबर 63 दोबारा आयत नंबर 47 से कनेक्ट हो गई, यानी 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61 ये आयत एक साथ आई। 62 को जो आयत आपने लास्ट कंप्लीट की पिछली दफा, वो जो है वो उसका आपस में इससे कोई ताल्लुक नहीं था। फिर 63, 64 और 65 और मजीद जो है वो जो आयतें हैं वो फिर उसी कौम बनी इसराइल, कौम 65, 66 ये सब जो है वो
कौमी बनी इसराइल की को पर खुदा ने मुताल नेमतें दे रहा है, नेमतें दे रहा है और उनकी नाफरमानी हो, इन सब का तस्करा किया जा रहा है। तो ये ना कितने तसलसल के साथ ये कुरान जो कि वो इसको बयान कर रहा है और आपकी खिदमत में अर्ज किया, और जैसा कि आपकी खिदमत में उन आयात को भी शेयर किया कि कुरान ज़ाहिरन ये बात बयान की जाती है और बेहसब ज़ाहिर ऐसा ही है कि सबसे ज़्यादा तस्करा कुरान में हज़रत मूसा और कौम बनी इसराइल का तस्करा है, और कुरान में मुतअद्दिद मकामात पर, मुतअद्दिद और बेशुमार मकामात पर जो कि वो इसी को बयान किया। और शायद अब हम सिर्फ शायद के साथ ये बात कह रहे हैं कि ऐसा लगता है कि सूरह बकरा शायद एक वो मकाम है कि जहाँ पर पूरा तस्करा एक साथ बयान हुआ है। अब आया कोई अगरचे यहाँ पर जैसे मैंने आपकी खिदमत में बयान किया था मीसाक का तस्करा यहाँ पर नहीं आया, लेकिन 82-83 सूरह बकरा में या सूरह मायदा की आयत नंबर 12 में उस मीसाक को भी बयान किया। तो मुमकिन है कुछ जो चीज़ें उसकी तफसीलात तो वो मुमकिन है बाद में आने वाली आयात उसको बयान कर रही हों। तो बहरहाल आयत नंबर 63 आपने मुलाहजा फरमाया, इंशाल्लाह अगली क्लास में जो वो इंशाल्लाह आयत नंबर 64 को इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।